गुड मॉर्निंग। राइड के लिए जो है वो हम जा रहे हैं। फिर वही हुआ इस हफ्ते जी। शुरू में 4 लोग थे आई गेस, और ended up being 3। तो अभी जा रहा हूँ मैं इधर वेट करने ही जिक्सर वाले भाई का, हमारे जो जिनके पास जिक्सर है। उनका जाके वेट करते हैं और देखते हैं कि वो कब तक आते हैं। उन्होंने कहा तो यही था कि मैं निकल रहा हूँ घर से। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? ये देखें, आप सामने नज़र आ रहे हैं अपने आप को? है फुल ऑन हुआ वो, फुल व्लॉगिंग मोड ऑन है। पीओवी देखें, पीओवी मोड ऑन है इस वक्त, सब कुछ रिकॉर्ड हो रहा है। यार वो उसने जो है उधर आना है फेज 6 के पंप पे, तो वहाँ चलते हैं। वहाँ जाके मैं कॉफ़ी ही पी लूँगा और वहाँ जाके आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या एड ऑन्स किए हैं हमने। चले जी। चले जी, ये तो अच्छा हुआ कि हसन भाई जो हैं वो, मतलब कि जितना उन्होंने कहा आज वो उतने ही टाइम पे जो है आ गए। मतलब कि उन्होंने कहा था कि मैं थोड़ी देर पहले उन्होंने कहा था कि 10 मिनट में निकलना, तो आई गेस ही वाज ऑन टाइम एज पर दैट। अब हम जा रहे हैं जी फेज 6 के टोटल के पंप। इट्स अ प्रीटी नोन स्पॉट और सारा कोई पता है उस जगह का, जैसे स्पेशली जो डिफेंस में रहते हैं उनको, और जो डिफेंस में पाए रहते हैं उनको भी काफ़ी हद तक जो है वो पता है इस बारे इस पेट्रोल पंप का। हसन भाई पीछे आ रहे हैं। अच्छा, हसन भाई जो है ना वो हमारे वैसे एक न्यू राइडर है, तो इसलिए वरना जिक्सर की कैपेबिलिटीज़ जो हैं वो आपको पता है कि काफ़ी आगे हैं, स्पेशली मेरी बाइक से तो काफ़ी आगे हैं। बट वो उसको अपने फुल पोटेंशियल पे चलाते नहीं हैं। मौसम काफ़ी मज़े का है। वो देखें जो है ना उधर आपको सूरज की किरणों की शुरुआत आपको महसूस हो रही होगी उधर। ये गए हसन भाई। ये आपने देखा, और ये भी बी मोड पे चला रहे हैं जिक्सर को। तो अगर ये ए मोड पे चलाएं तो ये माशाल्लाह, और ये भी फुल थ्रॉटल देते भी नहीं है।
यार एक बड़ा मसला हुआ है हसन भाई। मसला ये हुआ है कि उसका वो वाला मैं कैमरा ऑन करना भूल गया। बेसिकली मैं चाह रहा था कि डबल शॉट्स आती, मतलब कि ये पीओवी और वो ना आगे पीछे ट्रिम करके लगा देता कि वो, क्योंकि उसमें तो मेरे पास ऑप्शन है ना। ओए होए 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 होए, बड़े लोग आए हैं, बड़े लोग आए हैं। बिग पीपल आर हेयर। ये वो साहब हैं जो सोते रह जाते हैं। इनका वीडियो में आना बहुत ज़रूरी है। इनका वीडियो में आना बहुत ज़रूरी है। ये वो लोग हैं जो सोते रह जाते हैं। कैसा? चले जी, अब फाइनली राइड पे जाने लगे हैं। कॉफ़ी शॉफ़ी पी ली है और राइड पे जाते हैं। उमैर भाई जो है ना वो फाइनली उनकी नींद यहाँ से थोड़ी सी उड़ गई है। प्लान फ़िलहाल ये हुआ है कि फेज़ 6-7 की ही राइड करेंगे और उसके बाद जो है वो नाश्ते का प्लान है। नाश्ता करेंगे जब धूप ज़रा और निकल आएगी। और उसके बाद जो है वो जो है वो जाएंगे प्रॉबेबली बुंदू खान का प्लान कर रहे हैं नाश्ता करने का। नॉर्मली वहीं करते होते हैं, तो इस बार भी मेरे ख्याल से बुंदू खान ही जाने का इरादा बन रहा है। अच्छा, सुबह की राइड में जो है ना वो बेसिकली मज़ा आता है क्योंकि रश नहीं होता और आपको जो है ना वो ओपन रोड्स मिलती हैं। और रात में जो है वो ज़रा इस चीज़ का ज़्यादा एड्रेनलिन रश मिलता है कि ट्रैफिक होती है तो आपको ज़रा वो वाला थ्रिल मिल जाता है, जो कि मतलब कि सम एक्सटेंट थोड़ा सा डेंजरस भी होता है कभी कभार। बट अगर आप ध्यान से चलाएं तो ये देखें करतब दिखाते हुए, ये उमैर भाई का सिग्नेचर करतब है। ये गए हसन भाई। तो खैर, तो रात में जो है वो ट्रैफिक में एक अपना मज़ा आता है और एक सुबह की राइड का अपना ही चार्म है। बट इसी तरह ही है कि काफ़ी सारे ग्रुप्स हैं वो मॉर्निंग प्रेफर करते हैं, कुछ ग्रुप्स हैं वो नाइट प्रेफर करते हैं। अच्छा, मैंने अभी जो है वो इक्विपमेंट भी अपना थोड़ा सा ऐड ऑन किया है व्लॉगिंग और कंटेंट क्रिएशन के लिए। उसमें जो है हमने एक्शन 5 प्रो DJI का ऐड किया है और साथ में उसके हमने पहले मैं बोया लिंक यूज़ कर रहा था फॉर माइक्रोफोन। अब जो है वो हम यूज़ कर रहे हैं DJI माइक 2 और इसकी परफॉर्मेंस और इसकी क्वालिटी इज़ फार वे बेटर देन बोया लिंक। और बाकी सामने आप देख रहे होंगे ये 360 लगा हुआ है। अच्छा, फ़ायदा 360 का ये है कि आपको जो है ना
यू कैन शूट वट एवर और फ्रेम इट लेटर, क्योंकि आपके पास जो है वो कंटेंट 360 एंगल में आ रहा होता है, तो आपने जो चीज़ बाद में वीडियो में दिखानी है वो आप उसको फ्रेम कर लेते हैं और आप वो चीज़ कंटेंट बना लेते हैं उसका। तो जो है आपके एक्शन कैमरास में, एक्शन कैमरास के अंदर जो है वो ये चीज़ की कैपेबिलिटी नहीं है। तो मतलब कि आप या तो पीओवी शूट कर रहे हैं, जिस तरह ये पीओवी शूट हो रहा है, या बेसिकली कहीं पे कैमरा जो है ना वो फिक्स्ड है और वो वही एंगल शो करता रहेगा जो एंगल आपने उसको शुरू में दे दिया है। और 360 का फिर ऑन दी अदर हैंड यही फ़ायदा है कि आप बाद में कंटेंट क्रिएशन अपनी मर्जी से कर सकते हैं। इसकी जो है वो लो लाइट कैपेबिलिटीज स्ट्रॉन्ग है बनस्बत उसकी। ये माफ़ी मांगते हुए गुड। Bhai is finally pushing the throttle. तो मैंने एक माउंट जो है वो आगे मड गार्ड पे लगाया हुआ है और एक माउंट जो है ये टैंक पे लगा हुआ है, अगर आपको नज़र आ रहा है। एक माउंट जो है वो हेलमेट के ऊपर लगा हुआ है, एक चिन माउंट लगा हुआ है और एक जो है वो अंडर टेल माउंट लगा हुआ है। फॉर सम रीज़न जो है ना वो कह रहे थे कि रुकें, बट द रीज़न समझ नहीं आया।
कहाँ तक जाओगे भाग के? क्या यार बाइक स्टार्ट हुई खड़ी है वो देखो कहाँ तक है। अच्छा बंद होगी नहीं? थोड़ा हाथ बैठा हुआ तेरा। आपकी बाइक ने एक जगह ना फ्लेम ये भी किया हुआ था, ये भी किया हुआ था। वही करना पड़ेगा, यूं जाना पड़ेगा, यूं इस तरह पहले गए। हाँ सर फासला रखे, तैयार हो जाए। कौन सा वाला? बिल्कुल याद है, गाड़ी दिखाया देखा यहाँ से गुजरी है। रिंग रोड पर चढ़ा रहे हैं। हाँ जी ये तो रुकते नहीं है, निकल जाते हैं, फिर हमें आगे पकड़ लेते हैं। कोई गाना तो खड़ी होती है भाई। Hey bro, hey bro, आपका भी नहीं है ये? यार आपकी आवाज अच्छी नहीं है यार। चलें